आदित्य जी, आपका फ़ोन बज रहा है। हेलो मिस्टर आदित्य, क्या मेरी आवाज़ आपके कानों तक जा रही है जी? प्लीज़ ज़रा सा समय निकाल कर फ़ोन रिसीव कर लीजिए ना। हेलो मिस्टर आदित्य, प्लीज़ पिकअप द कॉल। किसी ने आपको बहुत दिन बाद कॉल किया है मिस्टर आदित्य। प्लीज़ 2-3 मिनट का समय निकाल कर अपना फ़ोन रिसीव कर लीजिए ना। आदित्य जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल। अगर किसी को अपने नाम से वीडियो या रिंगटोन बनवानी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना नाम कमेंट करें। वीडियो जल्द ही अपलोड हो जाएगा।